नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने काम में व्यस्त होंगे। देखिए दोस्तों, यह वीडियो इसलिए लेकर आया हूं, जो जूनियर असिस्टेंट 2019 की टाइपिंग टेस्ट चल रही है। मतलब 23 जून से स्टार्ट हुआ है और 28 जुलाई तक होना है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग मतलब बहुत ऐसे कम ही लोग होते हैं जो फल की चिंता किए बिना अपनी कर्म को करते हैं, लेकिन अधिकतर लोग ये होते हैं कि फल का चिंता कर लेते हैं और कर्म के पीछे नहीं भागते हैं। मतलब कर्म के पीछे भागते ही नहीं, फल के पीछे भागते हैं। जैसे जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट 2019 की जो टाइपिंग टेस्ट चल रही है, उसमें जैसे मेरिट लिस्ट आई, एक्सपेक्टेड कट ऑफ बन गया। वाह क्या बात है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ बन गया। बेवकूफ़ बनाने के लिए लोगों के लिए बहुत सारे ऐसे वीडियो पड़ गए हैं। बहुत ऐसे यूट्यूबर हैं जो बता दिए हैं कि मेरिट जो जूनियर असिस्टेंट की जाने वाली है 80 से कम नहीं रहेगी। वाह क्या बात है, उनको सब पता है। 42.23 मेरिट गई और बना रहे हैं कि 80 के आसपास रहेगी। देखिए दोस्तों, मैं भी एक वीडियो बनाया हूं जिसमें मैं बताया हूं कि 70 के आसपास मेरिट रहेगी, लेकिन बहुत ही कमेंट भी आए। बहुत लोग ऐसे हैं कि जो कह रहे हैं कि 75 से नीचे कट ऑफ आएगी ही नहीं। वीडियो भी बने हैं, चलिए मान लेते हैं कि 80 के ऊपर जाएगा, लेकिन उनको कैसे पता है? अगर आप आज तक जो कट ऑफ की लिस्ट आई थी अगर अच्छे से न देखे हो तो आज ज़रूर देख लीजिएगा। सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इसमें मार्क्स नहीं दिखाया जाता है। केवल आप अपना अगर चेक करेंगे तो देखा यू आर एलिजिबल फॉर नेक्स्ट एग्ज़ाम, चाहे यू आर क्वालिफाइड। ठीक, आपके मार्क्स नहीं पता हैं, बस आप काउंट किए हैं कि मैं इतना क्वेश्चन किया था और इतना सही है, इतना गलत है। फिर भी आप एक अनुमान लगा रहे हैं कि चलिए हमारा 45 आ रहा है, इनका 42 आ रहा है। मतलब 42.23 से ऊपर ही होगा अगर जनरल OBC EWS हैं तो, और SC हैं तो 40 दशमलव समथिंग के आसपास आया है, ST हैं तो 33 दशमलव कुछ के आसपास आया है। ठीक, ऐसे मेरिट बनी है दोस्तों। लेकिन क्या कभी आपने उस नंबर पे मतलब जो मार्क्स मिले हैं उस पर विचार किए कि अरे यार ये 42.23 कैसे आ गया? कौन सा 1/4 माइनस मार्किंग था, 65 नंबर का क्वेश्चन था, 130 क्वेश्चन थे। तो कोई 2 क्वेश्चन गलत करता है तो आधा नंबर कटेगा। ये कैसे हो गया दोस्तों? क्या आपने कभी उस जो कट ऑफ बनी है, कट ऑफ की लिस्ट आई थी, उसको पूरी तरह से नीचे जाकर पढ़े हैं? उस पर लिखा है यह स्कोर नॉर्मलाइजेशन पर आधारित है, यानी कि नॉर्मलाइजेशन करके दिया गया है। तो कैसे हम मान लें कि मान लीजिए आपका 45 बन रहा था जब आप आंसर की मिलाए थे तो, ठीक, तो क्या आपका 47 भी हो सकता है, 43 भी हो सकता है। मेरिट घट भी सकती है और बढ़ भी सकती है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन पर आधारित है। तो बहुत ऐसे वीडियो भी बन चुके हैं, एक्सपेक्टेड कट ऑफ इतना रहेगा। अरे भाई कैसे रहेगा? कैसे हम मान लें कि आप क्वालिफाई हो रहे हैं और डिसक्वालीफाई हो रहे हैं? हम लोग परेशान हो गए हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखकर। मान लीजिए कोई बंदा है जो ये कह रहा है कि मेरा 43 नंबर आ रहा है और इंटर फर्स्ट डिवीज़न पास है और ग्रेजुएशन सेकेंड डिवीज़न पास है, तो 28 नंबर पाएगा, वो होगा 71 नंबर पे। अब ये लोग बता रहे हैं कि मेरिट जाएगी 75 से ऊपर, 80 से ऊपर, और वो लोग परेशान हो जा रहे हैं। मतलब अपनी राह से भटक जा रहे हैं कि अरे यार मेरा सिलेक्शन होगा ही नहीं, चलो मनमौजी टाइपिंग कर लेते हैं, जाकर दे आएंगे, अगर निकल जाएगा ठीक है, नहीं निकलेगा तब भी ठीक है, क्योंकि ऐसे ही हम फेल हो रहे हैं। ये लोग सोचने लगते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि आप कर्म पे ध्यान दीजिए, फल के पीछे मत भागिए, फल की चिंता कीजिए मत। ये लोग जो हैं अपने व्यूअर्स बढ़ाने के लिए, मैं भी वीडियो बनाए हैं दोस्तों, व्यूअर्स सभी लोग को चाहिए, क्योंकि मेरा अभी वॉच टाइम नहीं पूरा हुआ है, लेकिन आप लोग अगर सपोर्ट करते हैं तो वॉच टाइम पूरा हो जाएगा। ठीक, तो देखिए दोस्तों, आप लोग फल की चिंता कीजिए, कर्म के पीछे फल की चिंता मत कीजिए, कर्म का चिंता कीजिए, कर्म को कीजिए दोस्तों। फल तो एक दिन आना है। जब हम पेड़ लगा देंगे तो फल आएगा ही आएगा। कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिनमें फल नहीं लगते हैं, तो ऐसा तो पेड़ हम लगाएंगे नहीं। ठीक, तो देखिए दोस्तों, इसके पीछे मत भागिए। जो भी मेरिट बनी हुई है नॉर्मलाइजेशन करके बनाया गया है, तो किसी को नहीं पता है कि वो कितना नंबर पा रहे हैं। ये नोट कीजिएगा, मेरिट कितनी जाएगी ये किसी को नहीं पता है।
क्वालिफाई और डिसक्वालीफाई की बात ही छोड़ दीजिए, आप लगन से मेहनत कीजिए। अभी भी जिनका भी टाइपिंग टेस्ट होना है वो लोग जी जान लगा के टाइपिंग टेस्ट बढ़िया करें, प्रैक्टिस अधिक से अधिक करें, अच्छा वहाँ पे करके आएँ, फल तो आएगा दोस्तों। तो बेफिक्र होकर केवल आप अपना टाइपिंग कीजिए और फल का ध्यान, मतलब फल पे ध्यान बिना लगाए अपने कर्म पे ध्यान लगाइए। आपका सिलेक्शन आपके हाथ में नहीं है, मेरिट पर है। तो मेरिट जो बनी है प्री की, वो नॉर्मलाइजेशन पे बनी है, ये नोट कर लीजिएगा। तो किसी को कुछ पता नहीं है, देखिएगा जो भी कट ऑफ बने हैं, मुझे याद नहीं है, कुछ याद हैं 2 3 1 9 4 8 ये कैसे आ जाएगा दोस्तों। तो नॉर्मलाइजेशन पे बना है, तो याद रखिएगा। केवल आपको प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस के अलावा कुछ नहीं करना है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाएगा कि नहीं जाएगा, मेरिट तो आएगी, एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आएगा, बहुत जल्दी आएगा, और देख लीजिएगा कितनी जा रही है। सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा इसकी चिंता छोड़िए, पहले आप जो इस समय आपके आगे है उसको देखिए। यानी कि आपका टाइपिंग टेस्ट चल रहा है, टाइपिंग टेस्ट देने पर ध्यान दीजिए और किसी भी बात पर ध्यान मत दीजिए। रिव्यू क्या है, आज का क्या मैटर रहा, इस पर आपको ध्यान देना ही नहीं है। चाहे कोई भी परीक्षा हुई दोस्तों, मुझे उससे क्या लेना देना है, क्या पूछा गया था, इस बार क्या पूछा जाएगा, इससे थोड़ी सी आइडिया मिलती है। करेंट का क्वेश्चन हो गया, जीएस का क्वेश्चन हो गया, मैथ हो गया। धन्यवाद दोस्तों।